हेलो फ्रेंड, मेड इन्फो में एक बार फिर से आपका स्वागत है। आज हम इस वीडियो में एक ब्रांडेड मेडिसिन एस्कोरिल प्लस सिरप के बारे में बात करेंगे। इसमें हम जानेंगे कि एस्कोरिल प्लस सिरप क्या है, किस तरह की प्रॉब्लम में यूज किया जाता है। एस्कोरिल प्लस सिरप के डोज एंड यूज के बारे में जानेंगे और साइड इफ़ेक्ट, वार्निंग एंड प्रिकॉशन के बारे में जानेंगे। तो फ्रेंड, सबसे पहले ये जान लेते हैं कि एस्कोरिल सिरप क्या है। एस्कोरिल प्लस सिरप एक ब्रांडेड मेडिसिन है। अगर हम इसकी मैन्युफैक्चर की बात करें तो ग्लेनमार्क फार्मा द्वारा बनाई गई है। अगर हम इसकी कंपोजिशन के बारे में बात करें तो हर 5 ml एस्कोरिल सिरप में नंबर 1 चर्बुटालाइन सल्फेट 1.25 mg, नंबर 2 ब्रोमहेक्साइन हाइड्रोक्लोराइड 2 mg, नंबर 3 गुआनिफेंसिन 50 mg, नंबर 4 मेंथोल 0.5 mg होता है। एस्कोरिल प्लस सिरप 3 तरह से काम करता है। इसमें नंबर 1 एक्सपेक्टोरेंट, नंबर 2 ब्रांचोडायलेटर, नंबर 3 म्यूकोलाइटिक। अब हम बात करते हैं एक्सपेक्टोरेंट, जो हमारे चेस्ट में जमा कफ को पतला करके निकालने का कार्य करती है। और दूसरा है ब्रांकोडायलेटर, जो ब्रांकी को डायलेट करके मीन्स चौड़ा करने का कार्य करती है, और जैसे COPD या अस्थमा के पेशेंट को दिया जाता है। और नंबर 3 पे आता है म्यूकोलाइटिक। अब जो म्यूकोलाइटिक है उसका मतलब क्या है? म्यूकोलाइटिक मीन्स ब्रेकडाउन करना, यानी म्यूकस का ब्रेकडाउन करके बाहर निकालना, यानी वायु मार्ग में जमे म्यूकस को ब्रेकडाउन करने का कार्य करती है। एस्कोरिल प्लस सिरप में टर्बुटालाइन 1.25 mg, जो ब्रांकी डायलेटर की मेडिसिन है। नंबर 2 ब्रोमहेक्साइन हाइड्रोक्लोराइड 2 mg, जो म्यूकोलाइटिक की मेडिसिन है। नंबर 3 गुआनिफेंसिन 50 mg, जो एक्सपेक्टोरेंट मेडिसिन है। अब हम एस्कोरिल प्लस सिरप की यूज की बात करते हैं तो कफ खांसी में यूज की जाती है। ये मेडिसिन नोज़, ट्रैकिया एंड लंग्स में जमे कफ को पतला करके निकालने का कार्य करती है। और इस मेडिसिन को अस्थमा के पेशेंट को दिया जाता है। और COPD यानी क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज़ में यूज किया जाता है। अब हम डोज के बारे में बात करेंगे। अडल्ट में 10 mg 3 टाइम इन ए डे, खाना खाने के बाद या खाना खाने से पहले। फिर हम बात करते हैं बच्चों में, तो 2 से 5 ईयर के बच्चों को 2.5 ml 3 टाइम, और 6 से 12 ईयर बच्चों को 5 ml 3 टाइम इन ए डे। अब हम साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो नोज़िया, डायरिया, स्टमक अपसेट, डिजनेस, स्किन रैशेस etc। वार्निंग एंड प्रिकॉशन के बारे में बात करें तो प्रेगनेंसी और लैक्टेशन में डॉक्टर की सलाह पर लेनी चाहिए, और 2 साल के बच्चों को ये दवा बिल्कुल भी नहीं लेनी चाहिए।